जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि बिहार एसएससी की तरफ से ये नोटिस जारी कर दी गई है कि आप लोगों की जो एग्ज़ाम है वो अब मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गिल लेआउट के ऊपर होने वाली है। अगर मैं गूगल सर्च करके दिखाऊं और ये नोटिस आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए google.com पे और बीएसएससी के नोटिस को सर्च कीजिए और यहाँ से आप सिंपली देख सकते हैं कि बिहार एसएससी की जो नोटिस है वो जारी कर दी गई है टाइपिंग टेस्ट के ऊपर। यहाँ पर आप सिंपली अगर जाएं तो यहाँ देख सकते हैं कि जो आपकी सूचना है ये बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश की गई है, जहाँ पर आप सिंपली देख सकते हैं मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गिल लेआउट के ऊपर जो है आपकी एग्ज़ाम होने वाली है। तो यहाँ पर रेमिंगटन गिल तो क्लियर हो चुकी है, लेकिन जो सॉफ्टवेयर है जो मैं रिकमेंड करूँगा आप लोगों को वो है महेश टाइपिंग ट्यूटर। सिंपली आप गूगल से इस सॉफ्टवेयर के ऊपर टाइपिंग की बेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप गूगल में जाए और यहाँ पर लिखे महेश टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड, सिंपली आप महेश टाइपिंग ट्यूटर को 199 रुपीज़ में 199 रुपये में इसे आप लाइफ टाइम के लिए अपने कंप्यूटर के ऊपर डाउनलोड कर बाय कर उसे फुल वर्जन में एक्टिवेट कर सकते हैं 199 रुपये में। और 150 पैराग्राफ जो है रेमिंगटन गिल लेआउट के ऊपर दी गई है मंगल फॉन्ट के ऊपर, ताकि आप बेस्ट से बेस्ट प्रैक्टिस कर सके। आने वाले वर्जन में 200 पैराग्राफ भी हो सकती है। तो यहाँ पर अगर मैं कम बैक करूँ, जो बिहार एसएससी की तरफ से नोटिस जारी कर दी गई है कि आपकी जो एग्ज़ाम होगी वो 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से होगी, यानी 10 मिनट में आपको 300 वर्ड टाइप करने अनिवार्य हैं। 300 प्लस अगर जाती है तो आप सेफ जोन में हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आपकी जो एक्यूरेसी है वो 95% प्लस होनी चाहिए। अगर आपको ज़्यादातर सेफ में रहना है तो आप अपने प्रैक्टिस में 97-98% प्लस जो है एक्यूरेसी को मेंटेन करें, तभी आपकी एग्ज़ाम में भी 97-98% प्लस जो है एक्यूरेसी आपको देखने को मिल जाएगी और आप सेफ जोन में होंगे रिजल्ट जब पब्लिश होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदी टंकन जांच परीक्षा जो है वो 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गिल लेआउट के ऊपर जो है एग्ज़ाम होने वाली है। तो जो लोग भी इनस्क्रिप्ट डेवले कृतिदेव या अदर कोई फॉन्ट वगैरह में टाइपिंग कर रहे थे, जैसा कि अगर आप कृतिदेव में टाइपिंग कर रहे थे तो उसे अभी जस्ट छोड़ दे और मंगल फॉन्ट रेमिंगटन गिल लेआउट के ऊपर महेश टाइपिंग ट्यूटर के ऊपर आप ज़रूर इसकी प्रैक्टिस चालू कर दें। अंग्रेजी टंकन के लिए यहाँ पर कोई बड़ी बात नहीं है। टाइम्स न्यू रोमन या क्वार्टी कीबोर्ड जो आप सिंपली देख सकते हैं कि जो आपकी अपर रॉ होती है, यानी अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं कि क्वार्टी कीबोर्ड क्या होती है, बहुत सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो QWERTY यही है क्वार्टी कीबोर्ड, यानी क्वार्टी कीबोर्ड लेआउट ही होती है जहाँ पे आप सीखते हैं ASDFG सेमीकोलन LKJH QWERTY POIUY। इस तरह से आप जो है यहाँ पर क्वार्टी कीबोर्ड लेआउट, बिल्कुल आप कंफ्यूज ना हो कि क्वार्टी कीबोर्ड लेआउट कैसी होती है। क्वार्टी कीबोर्ड लेआउट सिंपल जो आपके लैपटॉप डेस्कटॉप के साथ आती है कीबोर्ड या आप जो मार्केट से लेते हैं वो सेम कीबोर्ड होती है क्वार्टी कीबोर्ड। तो आपको यहाँ पर जो फॉन्ट है, टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट हो या कुरियर फॉन्ट हो या सेंचुरी फॉन्ट हो, इंग्लिश में टाइपिंग के लिए कोई सा भी फॉन्ट हो आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर एक जो स्पीड है वो 35 कर दी गई है और जो हिंदी में है वो 30 कर दी गई है। 10 मिनट की स्पीड होगी, 350 वर्ड जो है आपको 35 के स्पीड से आपको कंप्लीट करना ज़रूरी है। और वही मैं कहूँगा कि एक्यूरेसी को ज़रूर मेंटेन करें, 97-98% प्लस रखें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ शॉर्ट हैंड की भी जो है रूल्स एंड रेगुलेशन जारी कर दी गई है। हालांकि शॉर्ट हैंड के ऊपर मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश के ऊपर जो 30 और 35 की स्पीड मांगी जा रही है, यहाँ पर अभी एक्यूरेसी जो है वो क्लियर नहीं की गई है। या अगर रेमिंगटन गिल लेआउट में अगर एग्ज़ाम होगी तो यहाँ पर क्लियर नहीं की गई है, एक मॉक लिंक नहीं जारी की गई है, जैसे कि बेल्ट्रॉन या जैसे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी या दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की जो JSA वाली एग्ज़ाम हुई थी, MP हाई कोर्ट की जो एग्ज़ाम हुई थी, उन लोगों ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर एक मॉक लिंक जारी किया था जहां से ये कैंडिडेट को पता चलता था कि रेमिंगटन गिल लेआउट में टेक्निक कौन सी फॉलो होने वाली है। यानी अगर आप समझ सकते हैं कि राज्य अगर एक वर्ड है
जहाँ पे आप सिंपली कृति देव स्टाइल में अगर आप राज्य को टाइप करेंगे रॉ आकार आधा ज य यानी रेमिंगटन गेल लेआउट में, तो ये टेक्निक 1 है। लेकिन अगर आप रॉ आकार ज हलंत य अगर टाइप करेंगे तो ज हलंत य जो होगी वो संयुक्त हो जाएगी, जो कि एक टेक्निक 2 है। यानी टेक्निक अगर मैच नहीं करेगी और अगर आप वर्ड सही भी लिखे हैं तो वो गलत बतलाएगी, क्योंकि ये यूनिकोड है। यूनिकोड में आपकी टाइपिंग की टेक्निक मैच करनी चाहिए, जो टेक्निक ऊपर जो है पैसेज में लिखी हुई होगी। तो अगर आप महेश टाइपिंग ट्यूटर के ऊपर प्रैक्टिस जो लोग कर रहे होंगे, उनके लिए ये टेक्निक 1 और टेक्निक 2 ईजिली समझ में आ रही होगी कि महेश टाइपिंग ट्यूटर में हम लोग किस तरह से प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर बिहार एसएससी की तरफ से एक कह सकते हैं कि एक यहाँ पे मिसिंग है कि कौन सी टेक्निक से जो है एग्ज़ाम होने वाली है। अपने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर या तो मॉक लिंक जारी करे, या फिर जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे तो वहाँ पर 2 या 5 मिनट के लिए आपको एक मॉक टेस्ट टाइप करने को दिया जाएगा, जहाँ से आप जो है सिंपली टाइपिंग कीबोर्ड को चेक कर सकते हैं कि आपकी जो कीबोर्ड है वो सही से काम कर रही है या नहीं कर रही है। उसी समय कंप्लेन करें अगर जो भी एग्जामिनेशन कंट्रोलर होंगे आपके एग्जामिनेशन हॉल में। तो कीबोर्ड को टेस्ट करने के लिए आपको एक मॉक टेस्ट 2 मिनट या 5 मिनट का दिया जाएगा। उसी दौरान जो है पैसेज जब आप टाइप करेंगे मॉक टेस्ट के पैसेज को देखकर, तो उसी से आपको अंदाज़ा लग जाएगी कि आपकी जो रेमिंगटन गेल 1 के टेक्निक से फॉलो होने वाली है या रेमिंगटन गेल 2 के टेक्निक से फॉलो होने वाली है। एक्चुअल टेस्ट जो आप 10 मिनट का देंगे हिंदी या इंग्लिश में। तो यहाँ पर हिंदी पे ज़्यादातर मैं फोकस कर रहा हूँ कि जो लोग भी महेश टाइपिंग ट्यूटर में प्रैक्टिस कर रहे होंगे उनको पता होगा कि गेल 1 एंड गेल 2 में क्या डिफरेंसेज है, और दोनों में आपको प्रैक्टिस अभी भी करने की ज़रूरत है। 70% चांसेज हैं गेल 1, लेकिन 30% मान के चले कि गेल 2 भी टेक्निक फॉलो हो सकती है। जो लोग नए हैं उनको मैं दिखा दूँ कि गेल 1 में अगर आप टाइप करते हैं सेम पैराग्राफ, सपोज रानी लक्ष्मीबाई अगर मैं यहाँ पे लॉन्च करता हूँ, सबमिट पर क्लिक करता हूँ, जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे लोगों को पता होगा शो दी लैंग्वेज बार, यहाँ पे एक IME टूल का इस्तेमाल किया जाता है, इनपुट मेथड एडिटर 3। यहाँ पे आप विंडोज 7, 8, 10 जो भी लोग चला रहे होंगे, हिंदी इंडिक इनपुट 3 सेटिंग कीबोर्ड रेमिंगटन गेल यहाँ पर आपको रखने होते हैं। IME के माध्यम से ही आपकी जो है एग्ज़ाम होने वाली है। सो हिंदी रेमिंगटन गेल यहाँ पर हम सेलेक्ट किए और यहाँ पर टाइप करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए, जैसा कि ये टेक्निक 1 फॉलो की जा रही है रेमिंगटन गेल 1, तो अगर आप राज्य एक वर्ड है र आकार आधा ज और य लिखते हैं तब ये जाकर सही होती है। लेकिन अगर यहाँ पर इसी पैराग्राफ को मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखिए, क्योंकि आप लोगों की एग्ज़ाम है तो यहाँ पर आपको टेक्निक जानने की ज़रूरत होती है। तो गेल 1 और यही पैराग्राफ मैं यहाँ पर सबमिट करता हूँ, रानी लक्ष्मीबाई स्टार्ट, और यहाँ पर देखिए अल्ट 2305 जो कि चंद्रबिंदु की कोड होती है। अब देखिए र आकार ज हलंत य अगर आप लगाते हैं ज हलंत य, और यहाँ पर देखिए ज और य जो है संयुक्त तो हो गई और गेल 1 है, तो देखिए जैसे ही आपको लग रहा है यहाँ पर वर्ड तो सेम है, लेकिन जैसे ही आप स्पेस लेंगे तो ये गलत हो गई, क्योंकि यूनिकोड है। यूनिकोड में टेक्निक मैच करनी चाहिए। यूनिकोड यानी यूनिक कोड। राज्य अगर एक वर्ड ऊपर में लिखी गई थी और यहाँ पर अगर हलंत का इस्तेमाल नहीं किया गया है और आप यहाँ पर हलंत के इस्तेमाल से ज हलंत य संयुक्त बनाए हैं, तो यहाँ पे हलंत के लिए जो कोड है वो मैच नहीं की, क्योंकि ऊपर में हलंत के माध्यम से राज्य नहीं लिखी गई है। तो कोड अगर मैच नहीं करेगी यूनिकोड, तो आपकी जो उस वर्ड है अगर आप गलत सही टाइप करेंगे तब भी वो गलत बतलाती है। तो ये टेक्निक आपको रेमिंगटन गेल 2 में जो लोग भी यहाँ पर महेश टाइपिंग ट्यूटर के ऊपर प्रैक्टिस कर रहे होंगे उनको ये सभी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरीके से पता होगी। लेकिन जो लोग भी नए हैं उनके लिए मैं गुजारिश करूंगा कि आप जल्द से जल्द गूगल सर्च करें, महेश टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड लिखें और ट्रायल वर्जन को डाउनलोड इंस्टॉल करें। किसी भी तरह की दिक्कत आती है तो आप हमारे फ्लैश किए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि रानी लक्ष्मीबाई सबमिट में क्लिक करता हूँ और इस बार गेल 2 के माध्यम से, और यहाँ पर लिख के दिखा रहा हूँ
देखिए लक्ष्मीबाई भी गलत हो गई, क्योंकि मैं वहाँ पर अगर आप वीडियो बैक करेंगे तो देख सकते हैं कि लक्ष्मीबाई जो मैंने लिखा था वो क्रूति देव यानी रेमिंगटन गेल 1 के स्टाइल में लिखा था, आधा अक्ष और म, यानी आधा अक्ष को पूरा बनाना है, देन हलंत लगाना है और देन म लिखना है, तब जाके अक्ष और म जो है संयुक्त होगी। जैसा कि आप राज्य में देखिए अल्ट 2305 जो कि चंद्रबिंदु की कोड है, और यहाँ पर र आकार ज हलंत य। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही आप स्पेस लेंगे तो आपकी जो राज्य वर्ड है वो सही बतला रही है, क्योंकि राज्य जो ऊपर लिखी गई थी गेल 2 के हिसाब से यानी हलंत के माध्यम से ज हलंत य लिखी गई थी और ज और य संयुक्त हो गई। तो यहाँ पर आपको ध्यान देने की बात है दोस्तों कि यहाँ पर जो बिहार एसएससी है वो यहाँ पर ये क्लियर अभी भी नहीं किया है। रेमिंगटन गेल लेआउट तो सही है, लेकिन इनको जल्द से जल्द अपने वेबसाइट के ऊपर, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि वेबसाइट के ऊपर जब तक ये मॉक लिंक जारी नहीं करेंगे, यहाँ पर या तो यहाँ पर जारी करें मॉक लिंक, और या फिर अपने होम पेज के ऊपर भी जो है जारी कर सकते हैं। जब भी ये जारी करें तो होम पेज के ऊपर ज़रूर जो है जारी करें कि इनकी जो है किस तरह की जो है हिंदी की टेक्निक फॉलो होने वाली है। इससे थोड़ा आइडिया लग जाती है कि आप रेमिंगटन गेल 1 या गेल 2 किसी भी तरह की अगर टेक्निक वाली एग्ज़ाम होगी तो आप उसके लिए रेडी रहें। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ज़रूर जो महेश टाइपिंग ट्यूटर के अंदर प्रैक्टिस करना जल्द से जल्द स्टार्ट करेंगे। और किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है तो हमारा यहाँ पर नंबर है, आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं।